बच्चों के साथ ये कभी मत करना। छोटे बच्चों का ये राज बड़े बड़े डॉक्टर भी हमसे छिपाते हैं। अगर आपके बच्चे का सर्दी जुकाम नहीं जा रहा और वो डॉक्टर की दवाई खा खा के परेशान हो चुका है, तो आपको करना क्या है, आपको लेना है 2 लौंग 2 इलायची, उनको अच्छी तरह से भूंज लेना है जब तक वो एकदम कोयला ना बन जाए। फिर उसको पीस लेना है। फिर उसमें डालना है आधा चम्मच अदरक का रस, आधा चम्मच शहद, मिक्स करके बच्चे को दे देना है। और अगर बच्चा ना पिए तो आप बिना अदरक के भी दे सकते हो। मैं बोलता हूँ 5 साल से लेके 55 साल तक सर्दी जुकाम की छुट्टी